बेसन वाला दूध, जैसे बेसन होता है ना हाँ चने का, हाँ उसका 1 चम्मच डालो, ऐसे घोल लो। अगर आप गरम गरम दूध में डालोगे ना उसकी गांठें बन जाती है। जब आप पियोगे ना जी, उसमें अपनी मनपसंद का मीठा डालो, अगर डायबिटीज नहीं है तो। नहीं तो अगर डायबिटीज है तो शहद डाल सकते हो, हनी कभी शुगर नहीं बढ़ाता। तो वो मिला करके उसको पियो, और जब आप पियोगे ना जी, आपको ऐसे लगेगा रबड़ी वाला दूध पी रहे हैं, अच्छा इतना अच्छा। और उससे क्या होता है कि हमारा जो जो जितना भी हमने बाहर से धूल मिट्टी पक्की है, गले में इन्फेक्शन हो रहा है, गला खराब हो रहा है, या लंग्स में प्रॉब्लम आ रही है, शरीर के अंदर थकावट हो रही है, बेसन वाला दूध पीने से एकदम पर